हेलो। हेलो। मैं जियो कंपनी से बात कर रहा हूँ। अरे आपने गलत नंबर लगा दिया है, ये घर का नंबर है, कंपनी का नहीं है। मैडम मैं ये बोल रहा था आपका रिचार्ज खत्म हो गया है, करवा दीजिए। रिचार्ज खत्म हो गया है? हाँ। कब, कैसे? अरे जैसे खत्म होता है वैसे खत्म हो गया, करवा लीजिए। अरे सर, तो आप बताइए आपके हिसाब से कब करवाऊँ रिचार्ज? कल करवा लीजिए। नहीं सर, मैं कल नहीं करवा पाऊंगी। कल मुझे शादी में जाना है और 301 रुपए शगुन भी देना है। तो परसों करवा लीजिए। नहीं नहीं, परसों तो मुझे मुंडन में जाना है। अरे मैडम रिचार्ज का मुंडन से क्या कनेक्शन है? आसान लगता है क्या मुंडन में जाना? मुंडन में बहुत पैसे खर्च होते हैं, हलवा नहीं है। अरे आप रिचार्ज करवा लीजिए। अरे तुमको तरस आ रहा है तो तुम करवा दो ना। अरे मैडम मैं क्यों कराऊं, आपका सिम बंद होगा, हमें क्या करना है? हैं? बंद हो जाएगा तो मैं दूसरा ले लूंगी। अरे आप रखिए, आप रिचार्ज नहीं करवा पाएंगे। सुनो, ऐसा है तुम्हारे जैसे 50 आते हैं, बहुत सारे सिम निकलवा लूंगी मैं। अब रखो फोन। लो रख दिया।